नमस्कार, मैं मोंटू सोलंकी। साथियों, नमस्कार एंड जय आदिवासी जय जोहार थी दोस्तों આપણું મોન્ટુ સોલંકી जो कि सेंधवा विधायक क्षेत्र विधायक है। जो दोस्तों अपने बारे में कुछ मुद्दों उठाયું कि अपना ये मतलब गांव क्षेत्र है जहाँ की सोसायटी में खत लेने आपणु जातला सोसायटी में खत खत्म हो जात रही हर बारा में मोन्टू सोलंकी ने बताइए कि मतलब जो हमारा आदिवासी क्षेत्र है जहाँ जैसे 8-10 किलोमीटर दूर माणसे रहे जो ती नाणु खोतन परेशानी है जाए कहा कि जे आवे ती खोत खत्म सोसायटी में है जातलू ती मोन्टू सोलंकी ने अशु कह्यो कि मतलब गोदाम आमरा क्षेत्र में खोदन ज़्यादा खोत मतलब सोसायटी ज़्यादा खोत आवे ती हमारा किसान का जो पूर्ति है तेहर बारा में सबसे पहले ये वीडियो देखो। सबसे पहले मोन्टू सोलंकी जो फायदो कर्यो यार कहा कि यार मतलब जो आपणु खोत लेने जाता ते आपणु जात जाता खोत वाटाई जातलू ते सबसे पहले ये वीडियो देखो मोन्टू सोलंकी ने काय कह्यो। मैं मेरी विधानसभा सेंधवा के लिए खाद की जो दिक्कत है उस पर 2 बात कहना चाहूँगा। और हमारे यहाँ पर जो खाद वितरण केंद्र वो हमारी विधानसभा में बहुत कम होने की वजह से कम 70-80 किलोमीटर दूर से आदिवासी गरीब किसान लोग आते हैं खाद लेने के लिए, जिससे उनको काफ़ी समस्या होती है। तो मैं मंत्री महोदय से ये प्रार्थना करूंगा कि वो खाद गोदाम ज़्यादा बनाए, जिससे हमारे किसानों को खाद ले जाने में सहूलियत हो। और दूसरा, हमारे विधानसभा में महाराष्ट्र बॉर्डर लगा हुआ है, तो उधर से जो खाद और इधर से जो खाद कालाबाजारी होती है